तो हेलो गाइस, स्वागत है आज के हमारे न्यू वीडियो पे। आज की वीडियो होने वाली है रिंगटोन कैसे एडिट कर रिंगटोन बनाना सीखे। रिंगटोन बनाइए, लाखों में व्यूज़ पाइए। एक मेरा चैनल है, उस पर मैं रिंगटोन अपलोड करता हूँ। मेरे 1 लाख सब्सक्राइबर हो चुके हैं। तो आप भी लोग भी रिंगटोन बनाना सीखें और अपलोड कीजिए, लाखों में व्यूज़ पाइए। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिस किसी ने लाइक नहीं किया तो लाइक कर ले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा दे ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगी। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता देता हूँ कि आप रिंगटोन ब्लैक स्क्रीन यूट्यूब से डाउनलोड कर ले, वो आपको यूट्यूब पर मिल जाएगी। और काइनमास्टर डाउनलोड कर ले। काइनमास्टर ना हो तो मैं लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से डाउनलोड कीजिए। ये रहा काइनमास्टर में, इसको कैरेक्टर पर क्लिक कीजिए। जहाँ पे आपने ब्लैक स्क्रीन रिंगटोन डाउनलोड किया है वहाँ पे चले जाइए। मैंने यहाँ किया है तो मैं यहाँ जाऊँगा। ब्लैक स्क्रीन वीडियो निकाल लीजिए, कट कीजिए और जिस फ़ोटो पे आपको बनानी है वो फ़ोटो निकाल लीजिए, चाहे अपनी हो चाहे किसी की हो, वो निकाल लीजिए। आप उस फ़ोटो पे बनाइए। तो मैं इस फ़ोटो पे बनाऊँगा। इसको यहाँ से क्लिक कीजिए और पूरा क्रॉप कर लीजिए, पूरा फुल कर लीजिए इसको। थोड़ा सा नीचे और इसको पूरा एंड तक ले जाइए, एंड तक ले जाइए पूरा। ये हो गया, एंड तक हो गया। अब आपको क्या करना है, सबसे मेन काम जो है हम लोग का, फ़ोटो पे क्लिक करते हैं और नीचे स्क्रॉल करते हैं। ब्लेंडिंग का ऑप्शन मिलेगा, ब्लेंडिंग पे क्लिक कीजिए और स्क्रीन का ऑप्शन मिलेगा, स्क्रीन पे क्लिक कर दीजिए और थोड़ी ब्राइटनेस को कम कर दीजिए। तो ये इतना काम हो चुका है। अब रहेगा कि सॉन्ग लगाने का, आपको जो भी सॉन्ग लगाना हो वो सॉन्ग पे बना सकते हैं। थोड़ा वेट लेगा यहाँ से। तो मैं यहाँ से ये सॉन्ग ले लेता हूँ और ऐड क्लिक कीजिए। ये ऐड हो गया। और जिधर से आपको लगाना हो या बीच से लगाना हो वहाँ से कट कर लीजिए, आपका सॉन्ग रिंगटोन बन जाएगा। और यहाँ पे कर करके तो आपका काम पूरा हो चुका है। तो आपको एक काम करना है, बस जहाँ से भी आपको बनाना है वहाँ से आप कट कर सकते हो। तो यहीं से मैं तो यहीं रखूँगा। तो यहाँ पे क्लिक कीजिए और यहाँ से कट कर लीजिए जैसे ये। तो आपकी रिंगटोन बन चुकी है। ये देखिए, मैं प्ले करके दिखाता हूँ। सॉरी, मैं इसका साउंड बंद करना भूल गया। इसका साउंड बंद कर देते हैं और अब प्ले करते हैं। तो वीडियो आपको कैसे लगी? वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन दबा दे ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री राम।